हेलो दोस्तों, मेरा नाम शिवांश है और आप देख रहे हैं ऑटो पास इन्फो। तो यहाँ पे आप बलेनो गाड़ी हमारे पास विज़िट करिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे एबीएस की लाइट, हैंड ब्रेक की लाइट और इंजन चेक लाइट ये हमारी आ रही है। सीट बेल्ट की लाइट इसलिए आ रही है कि सीट बेल्ट लगा नहीं है। ड्राइवर्स डोर की लाइट इसलिए आ रही है क्योंकि डोर लगा हुआ नहीं है। तो बेसिकली ये 3 लाइट आ रही है। और हमने ये स्कैन टूल जो है अपना SDT, इसे हम इसमें लगाते हैं और इसमें चेक कर रहे हैं इस गाड़ी में क्या क्या DTC आ रहा है, इसको हम देखेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ECM में, पावर स्टीयरिंग में और BCM कॉम्बिनेशन मीटर और सेंटर गेटवे में ये सारे DTC ऑब्ज़र्व किया है। तो इसे हम ऊपर क्लिक करेंगे जिसमें सारे हमारे कंट्रोल मॉड्यूल डिटेक्ट हो जाएंगे और हम इसमें DTC में आएंगे। तो यहाँ पे DTC आएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं DTC आ रही है, ECM से रिलेटेड आ रही है, लॉस कम्युनिकेशन विद ABS कंट्रोल मॉड्यूल एंड ESP, लॉस कम्युनिकेशन विद ABS कंट्रोल मॉड्यूल ESP, व्हीकल स्पीड सेंसर ये आ रहा है पेंडिंग पे, कैन इनवैलिड डाटा और एबनॉर्मल व्हीकल स्पीड पल्स फ्रॉम ABS ESP कंट्रोल मॉड्यूल। इस तरह से कोड आ रहे हैं। और यहाँ पे अगर हम DTC को क्लियर करते हैं, एक बार चेक भी कर लेते हैं DTC क्लियर करने में क्या क्या DTC हमारा क्लियर हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। इसमें आप देख सकते हैं कहीं पे भी ABS कंट्रोल मॉड्यूल शो नहीं हो रहा है। तो हम यहाँ पे ABS कंट्रोल मॉड्यूल भी देखेंगे। यहाँ पे देख लेते हैं कोई भी ABS कंट्रोल मॉड्यूल का DTC नहीं आ रहा है। हम डाटा लिस्ट में आते हैं एक बार और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ सिस्टम सिलेक्शन में। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ABS कंट्रोल मॉड्यूल नहीं शो हो रहा है। तो जिस कंडीशन में ABS कंट्रोल मॉड्यूल शो नहीं होता है, इसमें हमें क्या क्या चेक करना रहता है। पहले तो ABS का हम फ्यूज़ चेक करेंगे। इसमें दिक्कत हो सकती है ABS कंट्रोल मॉड्यूल में, फ्यूज़ में या फिर वायरिंग में इशू हो सकता है। और इसके फ्यूज़ जो हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ किस किस लोकेशन में है। तो ये है बलेनो गाड़ी का सर्किट डायग्राम जो कि फ्यूज बॉक्स में है। तो इसमें हम देख लेंगे हमारा ABS का कौन कौन से फ्यूज़ हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ABS का एक है 40 एम्पियर का ABS मोटर का, और एक फ्यूज़ है ये 16 नंबर पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं 16 नंबर पे है ABS SOL ABS कंट्रोल मॉड्यूल का ये है, ये 25 एम्पियर का है। तो इसमें हमें क्या क्या चेक करना है, 10 नंबर और 16 नंबर का हमें फ्यूज़ इसमें देखना होगा। तो मैं इसको निकालता हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये 10 नंबर का फ्यूज़ है अपना, 40 एम्पियर का होगा, और ये 16 नंबर का है तो ये हमारा होगा 25 एम्पियर का। तो नीचे से दूसरा और नीचे से चौथा नंबर का फ्यूज़ हमें देखना है जो मेन फ्यूज़ बॉक्स नंबर 1 है उसमें। और हम देख लेते हैं जंक्शन बॉक्स में कोई ABS का फ्यूज़ तो नहीं है। ABS तो यहाँ पे है एक यहाँ पे ये आप देख सकते हैं 54 नंबर पिन पे 5 एम्पियर का ABS कंट्रोल मॉड्यूल से रिलेटेड फ्यूज़ है जो कि हमारा जंक्शन बॉक्स पे लगा हुआ है। यहाँ पे 54 नंबर पिन आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है हमारा बड़े वाले फ्यूज़ के जस्ट नीचे है। तो इस फ्यूज़ को हम चेक करेंगे अपने गाड़ी पे। तो जैसा कि ये हमारे मैनुअल में फ्यूज़ बॉक्स है 10 नंबर और 16 नंबर पे हमें चेक करना है फ्यूज़ को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेम डिज़ाइन है। उसके बाद हमें यहाँ से नीचे से आप देख सकते हैं नीचे से दूसरा है फ्यूज़ 1 और 2, नीचे से दूसरा फ्यूज़ ये है जो कि 40 एम्पियर का है। और इसमें हमें विजुअली चेक कर सकते हैं कि फ्यूज़ है डैमेज या फिर नहीं। तो इसके लिए आप यहाँ पे आप ऐसे देख सकते हैं विजुअल इंस्पेक्शन में फ्यूज़ डैमेज नहीं है, ये लिंक जुड़ा हुआ है ये वाला। और इसमें हम चौथा है 1 2 3 4, चौथे नंबर पे भी ये फ्यूज़ आना चाहिए जो कि मैनुअल में 25 एम्पियर का शो हो रहा है। और ये हमारा 5 एम्पियर का इसमें फ्यूज़ लगा हुआ है। बाकी फ्यूज़ेस तो चेक कर लिए हैं, सही है। ये 5 एम्पियर का फ्यूज़ लगा हुआ है।
तो इसको हम दो तरीके से चेक कर सकते हैं, एक विजुअली इंस्पेक्शन कर सकते हैं और एक मल्टीमीटर से। तो मल्टीमीटर में हमें चेक करने के लिए क्या करना रहेगा, हमें मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में रखना है, उसके बाद ब्लैक वाले को कॉमन में, रेड वाले को अपना रेजिस्टेंस वाले में, और हो गया इसे रखें बड़ा में, और इस दोनों पिनों में हम टच करेंगे तो कंटिन्यूटी आनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोनों पिन टच है, कोई कंटिन्यूटी नहीं आ रही है। इसके बगल वाले में टच करना, ये आप देख सकते हैं बगल वाले में चेक किया है, 25 एम्पियर का जो फ्यूज़ है वो सही है, लेकिन 5 एम्पियर का जो फ्यूज़ है उसमें कंटिन्यूटी नहीं आ रही है, तो ये फ्यूज़ ख़राब है, ब्लू है। इसे हम विजुअली भी चेक कर सकते हैं। विजुअली चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस फ्यूज़ को हम निकाल लेंगे बाहर, और यहाँ पे मैंने इस फ्यूज़ को बाहर निकाल लिया है। इसको मैं रोशनी में आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने इसमें रखा है और इसमें जूम करके हम देखते हैं जब, तो बहुत ही माइनर से इसमें देख सकते हैं ये फ्यूज़ ब्लू दिख रहा है। इसमें गलती ये हुई है कि इसमें जो फ्यूज़ है वो गलत लगा हुआ है। इसमें 25 एम्पियर का फ्यूज़ लगना चाहिए, 25 एम्पियर का लगा हुआ नहीं है, इसमें 5 एम्पियर का फ्यूज़ लगा है। तो इसमें हम 25 एम्पियर का सही जो फ्यूज़ है लगाएंगे। तो आपको देख सकते हैं यहाँ पे लिखा भी रहता है 25 एम्पियर। हम इसे 25 एम्पियर के इसमें लगाएंगे, कनेक्ट कर दिया है, और अब बैटरी टर्मिनल को हम लगा के फिर चेक करेंगे हमारी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो रही है या नहीं। तो बैटरी टर्मिनल कनेक्ट कर दिए हैं और अब चेक करते हैं। इसमें एक प्रॉब्लम भी ये भी हो रही थी कि इस स्विच को हम मल्टीपल बार दबा रहे थे तभी स्टार्ट हो रही थी, और तभी ये वर्क कर रहा था। अभी आप देख सकते हैं एक बार में ये ऑन हो रहा है और एक ही बार में ये ऑफ़ होगा, और गाड़ी भी हमारी एक बार में स्टार्ट हो रही है। इसमें हम अब अपना स्कैनिंग टूल लगाएंगे और चेक करेंगे। अभी कोई लाइट ऐसी नहीं आ रही है, चेक इंजन लाइट आ रही है, तो इसको हम देख लेंगे। हैंड ब्रेक लगाया गया है इसलिए हैंड ब्रेक की लाइट आ रही है। तो यहाँ पे जो भी DTC आ रही थी पहले करंट में, वो सारी अब हिस्ट्री में चली गई। इसको क्लियर करना DTC, और एक बार इसकी हम टेस्ट ड्राइव भी करेंगे गाड़ी को चला के। गाड़ी हमारी अभी चली है 16,568 किलोमीटर चली हुई है। इसको हम टेस्ट ड्राइव करते हैं एक बार गाड़ी चला के। तो यहाँ पे हमने टेस्ट ड्राइव करी है गाड़ी की, और कोई भी अभी ऐसे वार्निंग लाइट नहीं आ रही है, देख सकते हैं। और 16,574 किलोमीटर चल चुकी है गाड़ी, और स्कैनिंग टूल डाटा में हमारा नो DTC आ रहा है। तो आई होप आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग ऑटो पार्ट्स इन्फो।